बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, टुडे इज़ द सेकेंड लेक्चर ऑफ स्टोशियोमेट्री विच इज़ आर फर्स्ट चैप्टर इन केमिस्ट्री। सो लेट्स वी स्टार्ट फ्रॉम द बिगनिंग। इन द प्रीवियस क्लास वी हैव डिस्कस्ड अबाउट मोलर मासेस कॉन्सेप्ट, फार्मूला मास एंड एटॉमिक मास। अगेन दिस कॉन्सेप्ट इज़ रिपीटेड एंड दैट कॉन्सेप्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन इट कम्स टू कैलकुलेशंस, बिकॉज ऑब्वियसली यू रिमेंबर दैट थिंग के आई हैव टोल्ड यू कि दिस चैप्टर, चैप्टर नंबर वन स्टोशियोमेट्री इज़ ऑल अबाउट कैलकुलेशंस। फाइन, इफ़ यू रिमेंबर दिस कॉन्सेप्ट एंड दिस कॉन्सेप्ट, आई हैव डिस्कस दिस थिंग इन द लास्ट, एट द लास्ट ऑफ द लेक्चर, इन द प्रीवियस लेक्चर आई हैव मैंशनड इट। वॉट आर दीज? वन मोल ऑफ कार्बन, कार्बन का एटोमिक मास क्या होता है? इट इज़ 12 ग्राम। कार्बन इज इक्वल टू 12 ग्राम। दिस इज़ अ स्टैंडर्ड रिलेशनशिप। दिस इज एक्चुअली एटोमिक मास विच इज़ फिक्सड अबाउट कार्बन। एंड इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट मैग्नीशियम, अगेन मैग्नीशियम एटोमिक मास इज 24। इट इज़ ऑल्सो फिक्सड। मैग्नीशियम एटोमिक मास इज ऑल्सो फिक्सड विच इज़ 24। सो दोज थिंग्स विच हैव अ फिक्सड मास, we have a atomic mass, we have a molar mass, we have a formula mass, if you read this formula mass or ionic mass, these are fixed thing. If we are calculating fixed atomic mass, molar mass jo hamare paas given hote hain, so they will automatically will be equal to 1 mole. अगर हम फिक्स वैल्यूज़ को कैलकुलेट करेंगे, फिक्स वैल्यूज़ के ऊपर कैलकुलेशन करेंगे, तो वो आपके पास 1 मोल के बराबर होगा। दिस इज़ द स्टैंडर्ड रिलेशनशिप। फाइन, what is the relationship then? If I am asking of you about relationship between moles and grams, mass, जो भी आपके पास यहाँ पर ये grams हैं, ये क्या है? mass है ना, और ये क्या है? mole है। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि what is the relationship between mole and mass, so आपने fixed वाला बताना है। अच्छा, you can see their value, the values are getting changed here. For example, if you are talking about carbon dioxide, so it is equals to 44 grams, and 44 grams is equals to 1 mole. एंड इफ़ आई एम टॉकिंग अबाउट दिस वाटर मॉलिक्यूल, वाटर मॉलिक्यूल के बारे में अगर मैं पूछूंगी कि हाउ मेनी मोल्स आर प्रेजेंट इन वाटर मॉलिक्यूल, सो यू विल से 18 ग्राम्स। 18 ग्राम्स इज इक्वल टू 1 मोल। फाइन, सो वॉट इज़ दिस? दिस इज़ द स्टैंडर्ड रिलेशनशिप। सो वो क्यों चेंज हो रहा है? एंड आई थिंक यू आर फेमिलियर विद दिस थिंग कि क्यों चेंज हो रहे हैं ये सारी चीज़ें, बिकॉज एटोमिक मास ऑफ ऑल द एटम्स आर डिफरेंट फ्राम ईच अदर, दैट्स वाई। ओके, नाउ दिस इज़ अ फार्मूला ऑफ मोल्स। How do we calculate moles? This is a fixed formula. Sometimes we represent it with W. Mass in gram को हम weight के लिए W से represent करते हैं, and atomic mass और molar mass को हम लोग capital M से represent करते हैं, just to differentiate between mass in gram and molar mass. We just want to differentiate in between them. This is the formula. And how do we represent moles? Moles are represented with small n. Fine. Moles are represented with small n. Okay. On the next slide, we have Avogadro relationship between, that was the relationship between which we have discussed here, moles and mass. That was the relationship between moles and mass. Fine, or we can say N is equals to M. That was the relationship between moles and mass. Now it is a relationship between Avogadro number and moles. Avogadro number and moles and mass also. You can see 1 mole of anything is equals to 12 gram. Okay, now this is the standard relationship, and this is also a standard relationship between moles, mass and Avogadro number. You must not have to forget this thing, that if 1 mole of anything is containing 12 grams, so automatically this thing will contain 6.02 exponential 23 atoms or particles of atoms or molecules or formula mass. This is known as Avogadro number, and I think I'm expecting that you people are familiar with this Avogadro concept. Fine, again this is a standard relationship, standard hai ye. If I'm talking about 18 grams of water, and if I'm asking you, okay, tell me what are the number of atoms present in 18 grams of water, if I ask you how many grams of what, how number of atoms are present in the 18 grams of water, so you will say they are equal to 6.02 exponential 23. If I am asking about 58.5 grams of how many number of molecules are present in the ionic, क्योंकि ये आयनिक करेक्टर होता है, दैट्स वाई आइंस भी पूछ सकते हैं। सो हाउ मैनी आइंस, आयनिक पार्टिकल्स आर प्रेजेंट इन द NaCl, सो यू विल से 58.5 grams contain 6.02 exponential 23. Or if I am asking about the relationship, if I am asking 1 mole of NaCl contain how many, what are the grams present, you will say 58.5. And automatically if I am asking about the formula unit or number of particles, so you will say 6.02 exponential 23. Fine, so this is again a standard relationship. There is one more standard relationship, like three are expressed here and one is remaining, and that is about volume.
volume in dm cube, and I am going to discuss that one first and then I am going to explain these slides. Okay, this is 1 mole of any gas or 1 mole of anything. अच्छा नॉर्मली क्या होता है, बिकॉज वॉल्यूम जो है इट डजेंट हैव एनी इफेक्ट ऑन द सॉलिड्स बिकॉज ऑब्वियसली दे आर वेरी टाइटली कॉम्पैक्टेड विद ईच अदर, टाइटली पैक्ड होते हैं. एंड इफ आई एम टॉकिंग अबाउट लिक्विड, सो अगेन दे आर उनके दरमियान इंटरमोलिकुलर डिस्टेंसेज कंपेरेटिवली थोड़े से गैसेज के मुकाबले में ज़्यादा होते हैं, बट गैसेज के बारे में हम लोग वॉल्यूम को ज़्यादा डिस्कस करेंगे, ठीक है. और होपफुली दिस कॉन्सेप्ट इज़ क्लियर, बिकॉज उनके दरमियान डिस्टेंसेज ज़्यादा होते हैं तो गैसेज के अंदर ही वॉल्यूम को डिस्कस किया गया. तो 1 मोल ऑफ एनी गैस इज इक्वल टू दीज एटम्स and this is the standard relationship of volume. 1 mole contain these atoms and this is the standard of volume. ये आपने नहीं भूलना है, ये चार relationships जो मैंने आपको बताई हैं, mole, atoms, volume and grams, जो हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं मोलर मास, ये सारे एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं. इफ़ 1 मोल इज़ इक्वल टू दिस, सो इट मीन्स के दिस एटम इज़ ऑल्सो इक्वल टू मोलर मास ऑफ दैट पर्टिकुलर गैस. फाइन, that's the concept of volume of gas. Now come to the slides which I skipped. Okay, now we have a proper calculation. The question is how many moles of sodium chloride are present in 117 grams of sodium chloride. Okay, this is the question. Let me zoom it for you so that you can see it clearly. Okay, so how many moles of sodium chloride are present in 117 grams of sodium chloride? Steps are involved. How we are going to calculate it, don't forget, first step is to calculate the molar mass of sodium chloride. This is your first step. Whenever any numerical you are asked about any numerical and there is कोई आपके पास formula given है या आपके पास कोई molar mass कोई भी चीज़ given है तो आपको उसका molar mass calculate करना है. And that was the first thing which we have discussed in the previous class. आप लोगों ने calculate किया हुआ है sodium chloride का molar mass. हम कैसे calculate करते हैं, we will just add 23 and 35.5 and the answer would be it should be 58.5 gram per mole. Fine, 58.5 gram per mole. Okay, now come to the criteria of how do we calculate moles. Here I'm going to write. Okay, I don't know how you have calculated previously, but I have my own way of calculating these numerical, and this works 100% correctly whenever I am applying it, and there is no confusion in that. And I will suggest you and I will recommend you to use this method. अगर आप चाहते हो ना कि calculations कभी भी wrong ना हो, कोई भी calculation wrong ना हो, तो use this criteria. Fine, okay. For example, let me read the question. What you are asked, how many moles? So whatever you are asked, just write it on the right side. Fine, you are going to calculate moles, so you will write moles on the right side. And what about the left side? On the left side we will write the species which is given. Fine, for example here is given grams, so the relationship we are going to apply it is in between grams and mole. Fine, okay. ये आपका आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए स्टैंडर्ड रिलेशनशिप बन क्या रहा है. स्टैंडर्ड रिलेशनशिप ग्राम्स और मोल्स के दरमियान बन रहा है, और जो चीज़ मालूम करनी है, जो चीज़ फाइंड करनी है, उसे हम राइट साइड पे लिखेंगे बस, एंड जो चीज़ गिवन है उसे लेफ्ट साइड पे लिख देंगे. ओके फाइन, हेयर कम्स, आई एम गोइंग टू राइट हेयर ग्राम्स इक्वल्स टू मोल्स. ओके जी, दिस इज़ द मेथड. ओके, नाउ यू आर गोइंग टू अप्लाई द स्टैंडर्ड रिलेशनशिप. स्टैंडर्ड यहाँ पर क्या बनेगा, 58.5, बिकॉज वी हैव कैलकुलेटेड इट, 58.5 ग्राम्स. फाइन, यहाँ मेरे पास स्पेस थोड़ी कम है तो ग्राम्स असल में यहाँ पर लिखे होंगे ऊपर. आपने अपने जब कॉपी में लिखोगे तो आप ऐसे लिखोगे ग्राम्स इक्वल्स टू मोल. होपफुली यू कैन रीड इट के मैंने क्या लिखा है, ग्राम्स इक्वल्स टू मोल्स लिखे हैं. फाइन, अच्छा ग्राम्स इक्वल टू 58.5 एंड यू कैन गेस इट के 58.5 ग्राम्स कंटेन 1 mole. This is our standard relationship and we know ke how they are equal to each other. They are automatically equal to each other when we calculate molar mass. Okay, formula mass, here it is formula. Okay, now how much mass in gram is given, it is 117. So you are going to, this is your standard relationship. Now you are going to find in your jo bhi aapko jis cheez ke andar inhone pucha hai, 117 mein pucha hai, theek hai, 117 grams ke andar aap logo ne calculation karni hai. 117 grams ke andar aap log calculation karoge to aap log kaise karoge, main yahan likh rahi hu, dekhiye
आपने 117 ग्राम्स के अंदर कैलकुलेशन करनी है, तो आपने ये जो वन मोल ये वाला है इसको तो आपने वैसे ही लिख दिया, मल्टीप्लाई आपने इस चीज़ से करना है जो आपने बाद में लिखी है, यानी 117 से इस वन को मल्टीप्लाई करना है एंड डिवाइड, यू विल डिवाइड इट विद 58.5। नंबर ऑफ मोल्स को सिंपल फार्मूला होता है मास पर मोलर मास, हम इस तरह कर सकते हैं, बट जो क्राइटेरिया मैं आपको बता रही हूँ दिस इज़ गोइंग टू अप्लाई फॉर ऑल ऑफ द न्यूमेरिकल, फॉर ऑल ऑफ द रिलेशनशिप्स, फाइन। सो आपने करना क्या होगा, आई एम रिपीटिंग अगेन, फर्स्टली यू नीड टू फाइंड कि वॉट रिलेशनशिप वी आर गोइंग टू अप्लाई फॉर जो भी आपको कैलकुलेशन करनी है, ठीक है। रिलेशनशिप निकलेगा, जो चीज़ मालूम करनी है वी आर गोइंग टू पुट ऑन द राइट हैंड साइड, जो चीज़ गिवन है वी विल जस्ट राइट इट ऑन द लेफ्ट हैंड साइड एंड स्टैंडर्ड रिलेशनशिप लगाएंगे एंड देन वी विल कैलकुलेट इन वॉट वी आर आस्क्ड फॉर। वी आर आस्क्ड इन द 117, सो सिंपली 117 विल बी मल्टीप्लाई विद दिस वैल्यू जो यहाँ लिखी होगी, उस वैल्यू से मल्टीप्लाई करेंगे और जो सबसे पहले वैल्यू लिखी होगी उससे हम डिवाइड कर देंगे। सो हमारे पास ये आ रहा है, द आंसर इज़, the answer here is it's 2 mole, fine. So they are not multiplying it with 1, but technically it should multiply with 10 with 1, because obviously not हमारे पास हमेशा तो वहाँ यहाँ पर 1 moles की calculation तो नहीं होती है, different होती है, sometimes moles की जगह कुछ और भी तो आ सकता है, तो यहाँ that's why I have mentioned के 1 आना चाहिए, fine, okay. Now come to the next part. Next part is about mole ratio. Now what is a mole ratio? Mole ratio is the relationship between number of moles of reactants and number of moles of product. This is simple. 2 moles of hydrogen are reacting with 1 mole of oxygen to form 2 moles of water. What is this? What I am doing here? I am just reading the equation. I am repeating again. 2 moles of hydrogen reacts with 1 mole of oxygen to form 2 moles of water. Theek? So what I am using the word 2 moles, 2. So there is a relationship between 2 into 1 between oxygen and hydrogen and 2 of water. So if I ask you, tell me what is the mole ratio between oxygen and water. So you will say oxygen, 1 mole of oxygen and 2 moles of water. Fine, so this, what is this? This is a mole ratio. Now come to the conversion factor. What is conversion factor? Conversion factor is that thing which I have explained here. यहाँ जो मैं आपको चीज़ समझा रही थी ना, इतने में इतना है तो इतने में कितना होगा, फॉर एग्जाम्पल इतने में इतना है क्या है वॉट आई एम टॉकिंग, द रिलेशनशिप विच आई पुट हेयर कि यहाँ ग्राम्स इज इक्वल्स टू मोल्स होंगे, सो ये कन्वर्जन फैक्टर है, वी आर कन्वर्टिंग ग्राम्स इनटू मोल्स, सही है, तो कन्वर्ट कर रहे हैं। सो हमारे पास स्टैंडर्ड रिलेशनशिप में हमने कहा 58.5 में 1 मोल होता है, तो इतने में 1 मोल है, 58.5 में 1 मोल है, तो 117 में कितने होंगे, ये कन्वर्जन फैक्टर कहलाता है, ठीक है, ओके। The definition is written, it is a ratio of coefficient found in a balanced chemical equation. And now this is very important. The balanced chemical equation is really very important. That's the main thing. अभी तो हम balanced chemical equations की तरफ नहीं जा रहे हैं because this is just a start. But that's our first step. In few of the numerical sometimes the balanced equation is not given. So आपको उसको balancing देखनी होती है. You must not forget this thing. Okay. Now come to the these are again point repeated here के again mole ratio की definition आ रही है, a balanced chemical equation, वही जो हम पीछे discuss करते हुए आ रहे हैं, ये सारी वही चीज़ें दोबारा से यहाँ पर repeat हुई हैं slides में, so I am not going to discuss again it, okay. Now formulas are given, these are the formulas, number of atoms का formula क्या है, moles multiply by Na. Na is Avogadro number. If you don't want to apply that method which I was discussing with you, so you can again apply this method, Avogadro number. Simple. For example, you are asked about moles and Avogadro number, so you will simply multiply moles with Avogadro number. So this is the formula. What is this? This is the formula of moles. Mass in gram, which we represent, I told you, we represent with W. This is W actually. Okay. And atomic mass, we just represent it with M. Whatever the mass is given, सही है, and mass of atoms, हाँ, mass of atom is expressed in it AMU. अगर हम single किसी atom mass के atom की बात करते हैं तो we the unit is AMU and this is the formula for that thing. Now come to the volume of gas, again the thing which I have discussed with you, के gases react or formed in the ratio
दिस आई एम रीडिंग. गैसेज रिएक्ट और फॉर्म इन द रेशो ऑफ अ स्मॉल होल नंबर बाय वॉल्यूम मेजर अंडर सेम कंडीशन ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर. दिस इज अ गे-लुसैक्स लॉ एंड समटाइम्स दिस द नेम ऑफ द साइंटिस्ट दिस डेफिनेशन इज एक्चुअली आस्क्ड विद द नेम ऑफ द साइंटिस्ट. सो ये डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए कि गैसेज रिएक्ट और फॉर्म इन द रेशो ऑफ अ स्मॉल होल नंबर्स बाय वॉल्यूम. दिस इज द रिलेशनशिप फॉर वॉल्यूम एंड नंबर ऑफ मोल्स एक्चुअली जो हमारे पास आता है. यहाँ आपके पास अगेन कैलकुलेशंस आ रही हैं. वन मोल ऑफ गैस दिस इज़ हाइड्रोजन. वी कैन रिप्लेस दिस हाइड्रोजन विद ऑक्सीजन विद नाइट्रोजन विद सॉरी ये नाइट्रोजन थोड़ा सा ख़राब हो गया है. ऑक्सीजन नाइट्रोजन एंड वी हैव डिफरेंट गैसेज. फॉर एग्जाम्पल वी हैव क्लोरीन. वी हैव सो मैनी एग्जाम्पल्स ऑफ क्लोरीन एंड वी हैव ब्रोमीन एंड वी हैव आयोडीन एंड सो ऑन. फाइन आई कॉन्ट कवर ऑल दिस गैसेज राइट नाउ बट ये आपको मैंने कुछ बता दिया है. सो आपने करना क्या होगा. फॉर एग्जाम्पल लेट मी गिव यू एग्जाम्पल ऑफ इंस्टेड ऑफ हाइड्रोजन आई एम राइटिंग हेयर नाइट्रोजन. फाइन जस्ट टेल मी कि नाइट्रोजन के अंदर कितने ग्राम्स होंगे. सो मैं ही बता देती हूँ बिकॉज यू कॉन्ट टेल मी ओके राइट नाउ बिकॉज ऑनलाइन इसमें जा रहे हैं हम रिकॉर्डेड है ये. सो नाइट्रोजन का एटॉमिक मास एक नाइट्रोजन का एटॉमिक मास होता है जनाब इट्स 14. सो टू का कितना होगा 14 मल्टीप्लाई बाय होपफुली यू नो हाउ डू वी कैलकुलेट इट बिकॉज वी हैव नाइट्रोजन टू हैं. सो सिंपली मल्टीप्लाई इट विद टू टू एटम्स हैं. सो 28 ग्राम्स. सो वॉट यू विल से वन मोल ऑफ नाइट्रोजन एंड टू विल बी इक्वल टू 28 ग्राम्स. एंड हाउ मैनी नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स विल बी प्रेजेंट हेयर फॉर नाइट्रोजन गैस. बिकॉज मॉलिक्यूल्स की बात क्यों करें बिकॉज ये नाइट्रोजन मॉलिक्यूल है ना. यहाँ पर एक नाइट्रोजन होगा और वो एटम होगा और अगर दूसरा नाइट्रोजन साथ में आ जाएगा तो वो मॉलिक्यूल हो जाएगा ना. सो यहाँ मॉलिक्यूल्स कितने हैं 6.02 एक्सपोनेंशियल 23 28 ग्राम्स में भी इतने ही होंगे. सही है. सो दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन मोल्स ऑफ द गैस एंड द एवोगाड्रो नंबर एंड होपफुली दिस कॉन्सेप्ट इज क्लियर. दिस इज स्टोइकोमेट्री रोड मैप. लाइक इट सीम्स बिट डिफिकल्ट बट डोंट वरी दिस इज़ नॉट एज दैट इम्पॉर्टेंट. दिस इज़ जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग कि हम लोग करते क्या हैं. यहाँ रिलेशनशिप्स लगा रहे हैं कि आपके पास कौन कौन से रिलेशनशिप्स हैं. मोल्स ऑफ केमिकल ए गोज टू फॉर्म मोल्स ऑफ केमिकल बी. बैलेंस इक्वेशन कैसे होगी और इसके मोल्स कितने होंगे. किसी भी चीज़ का एक मोल है फॉर एग्जाम्पल तो उसके अंदर कितने. ये वही चीज़ है जो हम पीछे पढ़ते हुए आ रहे हैं उसी चीज़ को इन्होंने एक्सप्लेन किया है कि इतने मोल्स ऑफ केमिकल बी में इतने मॉलिक्यूल्स और इतने एटम्स हैं. मोल्स के अंदर कितना लीटर ऑफ सॉल्यूशन होगा आपके पास. 22.4 DM³ लीटर. अच्छा लीटर हो और DM³ हो ये या आपके पास ये सेम चीज़ होती है. ठीक है. तो वो यहाँ पर उन्होंने रिपीट किया हुआ है. सो ये इतना कोई इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है. दैट्स व्हाई हाँ ये आपके पास आ रहा है. होमवर्क एक्सरसाइज है बिकॉज इट्स अ वीकेंड. सो यू हैव टू कैलकुलेट इट. यू जस्ट हैव टू ट्राई इट. ओके आई कैन गाइड यू इन अ with all the numericals. Okay, first numerical, how many grams are in 0.65 moles of beryllium fluoride. Again, how many grams are in 0.65 moles of beryllium fluoride. So as I told you, what you are going to find grams, you will find grams with the 0.65 moles. So the standard relationship is this. फाइन ग्राम्स मालूम करने हैं राइट हैंड साइड पे. मोल्स मालूम करने हैं लेफ्ट हैंड साइड पे. ओके सो बेरिलियम फ्लोराइड का आपको क्या मालूम करना है. दिस इज़ आर फर्स्ट स्टेप. व्हाट यू आर गोइंग टू कैलकुलेट एमएम. व्हाट इज़ एमएम. मोलर मास ऑफ बेरिलियम फ्लोराइड कैलकुलेट करेंगे. फॉर एग्जाम्पल आई एम नॉट श्योर अबाउट इट राइट नाउ बट आई हैवंट कैलकुलेटेड इट. बट फॉर एग्जाम्पल लेट्स वी सपोज इट्स 100. फाइन इट्स 100. मोलर मास ऑफ बेरिलियम फ्लोराइड इज 100. सो व्हाट इज़ द रिलेशनशिप बिटवीन beryllium fluoride mass in gram and moles. You will say this 100. Again I am repeating, this is not confirmed. You have to calculate it. Beryllium fluoride ka molar mass. Okay, so fluorine this is 100 beryllium fluoride ka jo aapke paas molar mass hai, it would be equal to 1 mole. Obviously 1 mole contain 100 grams of beryllium fluoride. Okay, so in what moles you are going to calculate 0.65. what you will say 0.65 में किस तरह से आएगा. 0.65 में आप लोग ऐसे लिखेंगे. मैं नेक्स्ट पेज पे लिख देती हूँ. यहाँ पर लिखती हूँ. ठीक है. सबसे पहले आप लोगों ने मालूम क्या करना है. आपको गिवन क्या है. आपको मोल्स गिवन है. किस चीज़ से मालूम करने हैं. मास से मालूम करने हैं. दिस इज़ द स्टैंडर्ड रिलेशनशिप. किस चीज़ का मास है. ग्राम्स ऑफ
बेरिलियम फ्लोराइड. आई सेट के सपोज कीजिए कि इट्स 100 ग्राम, दिस इज़ आई स्टैंडर्ड, वन मोल के अंदर 100 ग्राम्स होते हैं. तो आपको मोल्स कितने गिवन है, 0.65. हमने इसको किस तरह मालूम करना था, 100 मल्टीप्लाई विद दिस, ये वैल्यू मल्टीप्लाई होगी 0.65 और डिवाइड कर दोगे आप 1 से, सो आपके पास आंसर आ जाएगा. ठीक है, बट डोंट फॉरगेट दिस नीड्स कैलकुलेशन. आई एम नॉट गोइंग टू टेल यू एंड आई एम डूइंग इट डेलिब्रेटली सो दैट यू हैव टू कैलकुलेट इट. एंड आई हैव टोल्ड यू द रॉन्ग आंसर ऑफ बेरिलियम फ्लोराइड, ये भी मैं आपको बता रही हूँ, दिस आंसर इज रॉन्ग. ओके, नाउ कम टू हाउ मेनी मोल्स आर इन 12.2 ग्राम्स ऑफ कॉपर. अगेन दिस इज द अपोजिट ऑफ दैट वन. यहाँ आपको मोल्स गिवन थे, ग्राम्स पूछा था, यहाँ आपको ग्राम्स गिवन है, मोल्स पूछ रहे हैं. अगेन यू आर गोइंग टू अप्लाई द रिलेशनशिप बिटवीन ग्राम्स एंड मोल्स. मोल्स पूछ रहे हैं सो यू आर गोइंग टू पुट मोल्स हेयर एंड ग्राम्स हेयर इन केस ऑफ मोल्स ऑफ Cu कॉपर हाइड्रोक्साइड. एंड जो आपको स्टैंडर्ड कॉपर हाइड्रोक्साइड का ग्राम्स, यहाँ आप मोलर मास लिखोगे, मोलर मास ऑफ कॉपर हाइड्रोक्साइड इज इक्वल टू 1 मोल. सो आपको जितना मोलर मास में गिवन है, आई गेस सम मोलर मास 6 पॉइंट, पता नहीं क्या, आई फॉरगॉट कि क्या गिवन है, इट इज़ 12.2 ग्राम. 12.2 में मालूम कर लोगे. देन डिटरमाइन द मास ऑफ 1.25 एक्सपोनेंशियल 23 मॉलिक्यूल्स ऑफ एलुमिना. अच्छा, दिस इज़ एलुमिना एक्चुअली, Al2O3. ये फार्मूलाज हैं, यू डोंट नीड टू क्रैम इट, बट एलुमिना कहते हैं इसको. ठीक है, कॉमन नेमिंग में एलुमिना एंड करंडम है इसका नाम. ओके जी, व्हाट यू आर गोइंग टू कैलकुलेट, डिटरमाइन द मास मींस यू आर गोइंग टू कैलकुलेट मास. ओके जी, फाइन, एंड विद द हेल्प ऑफ मॉलिक्यूल्स. सो मॉलिक्यूल्स मीन Na, दिस इज अ स्टैंडर्ड रिलेशनशिप. हाउ यू आर गोइंग टू राइट द स्टैंडर्ड रिलेशनशिप, Na इज इक्वल टू मास. सो व्हाट इज द स्टैंडर्ड रिलेशनशिप बिटवीन, व्हाट इज Na, दिस इज Avogadro नंबर एक्चुअली, एंड दिस इज मास. यू आर गोइंग टू कैलकुलेट द एलुमिना मास, मोलर मास ऑफ एलुमिना which is given, but I will say do calculate it. ठीक है, मोलर मास कैलकुलेट कीजिए और इनका रिलेशनशिप लगाइए. इनका रिलेशनशिप एक बहुत आसान सा है, 6.02 एक्सपोनेंशियल 23 इज इक्वल टू दिस मास इन ग्राम, 101.96. सो आपको कितने में मालूम करना है, इतने में मालूम करना है जो मैंने आपको तरीका बताया है, उस तरीके से इसको आपने मल्टीप्लाई करना है इस वैल्यू से और डिवाइड कर देना है इस वैल्यू से. या आपको जो मैंने डायरेक्ट मेथड पीछे बताया है जो Na को मल्टीप्लाई करते हैं, उससे भी आप कर सकते हैं. ओके, देन वी हैव नेक्स्ट न्यूमेरिकल, हाउ मेनी मोल्स आर इन 2.8 एक्सपोनेंशियल. अच्छा, दिस इज़ नॉट 103, दिस इज़ एक्सपोनेंशियल 3. सही, दिस इज़ एक्सपोनेंशियल 3. हाउ मेनी मोल्स आर इन 2.8 एक्सपोनेंशियल 10^3 mg ऑफ अमोनिया, एंड दिस मैग्नीशियम needs to convert in grams. Fine, because the relationship we apply between moles and grams is not mg, it's in grams. So how do we calculate milligrams, this milligram into grams? How we will calculate it? Simple. We are going to convert mg into grams. So just a kaam kijiyega, just divide this value with 1000. जो वैल्यू आई हुई है आपके पास mg वाली, जस्ट डिवाइडेड विथ 1000, सो योर वैल्यू विल बी कन्वर्टेड इनटू ग्राम्स. ओके ओके, नेक्स्ट वी हैव, इफ़ 1 मोल ऑफ गैस ऑक्यूपाइज, दिस इज़ द वॉल्यूम केस. आपने अगेन मोल्स का वॉल्यूम, आई विल सजेस्ट कि आप कोशिश करें इन दोनों को खुद से करने की. आई एम नॉट गोइंग टू टेल इट बिकॉज यू कैन कैलकुलेट इट. फाइन, सो दीज आर द न्यूमेरिकल्स, दिस इज़ योर होम असाइनमेंट फॉर वीकेंड, डू प्रैक्टिस इट. Don't forget the steps. The steps are, first step is calculate the molar mass. Then we have to calculate the moles. Then here we have to calculate the standard with the help of standard relationship. Do follow the steps. Inshallah, you will have no problem. That's all about today. Thanks. Allah Hafiz. And take care.